हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा देने वाले काढ़े की रेसिपी के बारे में। दोस्तों, बदलते मौसम में सर्दी, खांसी और ज़ुकाम होना आम सी बात हो गई है और इसमें राहत पाने के लिए आप घर पर ही तुलसी काढ़ा बनाकर आप इसका सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, काढ़ा एक आयुर्वेदिक पेय है जिसको पीने से बॉडी में रोग प्रतिरोधक क्षमता में बढ़ोतरी होती है और किसी भी प्रकार का वायरल इन्फेक्शन या फिर सर्दी, खांसी और ज़ुकाम जैसी बीमारियों से भी बचाव भी करता है। काढ़ा को तैयार करने के लिए आप 250 मिलीग्राम पानी में आप स्वाद अनुसार सौंठ पाउडर ऐड करें, 4 से 5 काली मिर्च, 4 से 5 लौंग, 1/4 चम्मच दालचीनी पाउडर, 5 से 7 पत्ते तुलसी, 5 से 7 पत्ते पुदीना। इन सभी चीज़ों को मिलाकर अच्छे से हल्का सा गर्म आंच पर उबालने के बाद उसे छान ले। तैयार मिश्रण में स्वाद अनुसार शहद या फिर देसी गुड़ डाल दे। अब आपका काढ़ा बनकर तैयार हो चुका है। इसे उपयोग के लिए 30 ml सुबह खाली पेट चाय की तरह चुस्की लगाकर आप पी सकते हैं। ऐसा आप दिन में 2 से 3 बार दोहरा सकते हैं। दोस्तों, यही सारी चीज़ें आसानी से हमारे घर में मौजूद होती है और यह काढ़ा बनाया जा सकता है। इस काढ़े से इम्यूनिटी मजबूत होती है और आपका शरीर किसी भी वायरल संक्रमण से लड़ने में सक्षम होता है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी नई अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।